الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين صدق اللہ العظیم۔ میرے محترم دوستوں، بزرگوں، عزیز دینی ایمانی بھائیوں، ماؤں اور بہنوں، ارتداد کے مقابلے سے فراغت کے بعد سن 12 ہجری میں اور 12 ہجری کے محرم کے مہینے کے ابتدا میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اس وقت کی دو سپر پاور طاقتیں جنہوں نے ماضی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف محاذ کھولا بھی تھا اور جو مستقل اس فکر میں رہتی تھیں کہ کسی نہ کسی طرح اسلام کا نام، اس کا نشان مٹایا جائے اور اس نئی حکومت کو جو تیسری طاقتور حکومت کے طور پر ابھر رہی تھی، اس کو زیادہ بڑھنے پھلنے پھولنے کا موقع نہ دیا جائے۔ اس کے لیے ہم نے گزشتہ تفصیل سے ساری باتیں آپ کے سامنے رکھیں۔ رومن امپائر یعنی روم و شام اور برشن امپائر یعنی کسرا، فارس و ایران کے یہ وہ طاقتور حکومتیں تھیں جن کی سرکوبی کرنا انتہائی ضروری تھا اور جن کی طرف پیش قدمی کرنا انتہائی ضروری تھا۔ لہذا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے 12 ہجری محرم کے مہینے میں خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو ان مہموں کی سنگ بنیاد نصب کرنے اور رکھنے کے لیے اور ان علاقوں میں فتوحات کی سنگ بنیاد رکھنے، فتوحات کا سنگ بنیاد رکھنے کے لیے حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ حکم فرمایا کہ وہ عراق میں ایرانیوں کے خلاف، فارسیوں کے خلاف اپنی مہم کا آغاز کریں۔ عراق میں رملہ سے جو خلیج فارس سے لگ کر ہوتا علاقہ تھا، وہ اس علاقے سے وہ اپنی مہم کا آغاز کریں جو زیریں عراق کہلاتا ہے یا جنوبی عراق کہلاتا ہے، اور ایک دوسرے صحابی حضرت عیاض ابن غنم رضی اللہ تعالی عنہ کو کہا کہ وہ عراق کے شمالی حصے سے، دومت الجندل سے وہ اپنی مہم کا آغاز کریں۔ اور ایک بنیادی نصیحت ان سے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ نے کی کہ اپنی اس مہم میں وہ کسی ایسے شخص کو اپنے ساتھ نہ لیں جو مرتد ہونے والوں میں سے تھا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ عراق کے ایرانی صوبے حضیر کی طرف 18,000 کی فوج کے ساتھ آگے بڑھے۔ اس صوبے کا ایک گورنر تھا جس کا نام تھا ہرمز۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلامی قاعدے کے مطابق عراق کی سرحد کے حاکم ہرمز کو خط لکھا، اس کا مضمون تھا کہ اسلام قبول کر لو، محفوظ رہو گے، اگر اس سے انکار ہے تو ذمی بن جاؤ اور جزیہ دینا منظور کرو، ورنہ تمہیں اپنے ہی آپ کو ملامت کرنا پڑے گی، کیونکہ میں تمہارے مقابلے میں ایک ایسی قوم کو لا رہا ہوں جو موت کو ایسی ہی عاشق، جو موت کی ایسی ہی عاشق ہے جیسے کہ تم زندگی کے عاشق ہو۔ ہرمز نے اس خط کو شہنشاہ کو بھیجا اور خود اپنی فوج لے کر کاظمہ نامی ایک جگہ تھی، وہاں پر وہ اترا اور اس نے کہا کہ بس ان کا تو میں ہی صفایا کروں۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اس کے مقابل میں آئے، دونوں فوجیں ایک دوسرے کے خلاف میدان میں کھڑی ہوئی۔ خالد رضی اللہ تعالی عنہ نے ہرمز کو مبارزت کے لیے پکارا اور ہرمز اپنے گھوڑے کے ساتھ گھوڑے سے اتر کر مقابلے کے لیے آیا۔ خالد رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک ہی مقابلے میں اس کا کام تمام کیا۔
इस सिपह सालार के मरने को देखकर सारी फौज में भगदड़ हुई और सारी की सारी फौज भागने लगी। इस लड़ाई को एक तो जंगे काजिमा भी कहते हैं क्योंकि ये काजिमा नामी जगह पर हुई थी और इसको जंगे जातुस सलासिल भी कहा जाता है कि हुरमुस की फौज के एक बड़े हिस्से ने अपने आप को जंजीरों से बांधा था कि इस मुकाबले से हम भागेंगे नहीं और भागने वाला कोई भागना चाहेगा तो भाग नहीं पाएगा, लेकिन बिलाखिर उन्होंने अपनी जंजीरें तोड़ी और भागते चले गए। ईरान के शहंशाह जो उस वक्त उर्दशीर था, जब उसको इस शिकस्त की खबर पहुंची तो उसने एक दूसरी फौज मुकाबले के लिए अपने बेहतरीन सिपह सालार कारिन के नाम से जो जाना जाता था उसके साथ भेजी और एक दूसरी लड़ाई हजरत खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह तआला अन्हु की ईरानी सिपह सालार कारिन से सनी के मुकाबले मकाम पर हुई। एक जबरदस्त मुकाबला हुआ। कारिन के ने मुबारजत के लिए मुसलमानों को पुकारा तो एक नौजवान मुसलमानों की फौज में से निकला और उसने जाते ही कारिन को कत्ल कर दिया और फिर दोनों तरफ से एक दूसरे पर हमला हुआ। बेशुमार ईरानी मारे गए, कारिन खत्म हुआ और ये जंग भी मुसलमानों के हिस्से में आई और ईरानी शिकस्त खाकर 3000 लाशें मैदान में छोड़कर भाग गए। शहंशाह ईरान को जब इस शिकस्त की खबर हुई तो उसने फिर एक ईरानी बहादुर जिसका नाम इंदरजगर्द था उसको एक जबरदस्त फौज देकर भेजा और उसी के पीछे बहमन जादवे को एक बड़ी फौज देकर इसकी मदद के लिए भेजा और मकाम दलजा पर इन दोनों ये दोनों फौजें मिलकर मुसलमानी फौजों के मुकाबले में आईं और वहां पर एक जबरदस्त लड़ाई हुई। आखिरकार ईरानियों को इसमें भी शिकस्त हुई। इंदरजगर्द तो कत्ल हो गया लेकिन बहमन भागकर निकल गया और पीछे वो जब भागा तो कबीले बनू बकर ये एक अरब कबीला था जो ईसाई था, इसको तैयार करके ईरान के बादशाह ने और एक बड़ी फौज को देकर ये कहा कि तुम फिर से मुसलमानों पर हमला करो, लेकिन बहमन को इस बात की अब हिम्मत न हुई कि वो मुसलमानों पर हमला करे, लिहाजा उसने अपने बजाय एक दूसरे सिपह सालार जिसका नाम जापान आता है उसको भेजा। मकाम लैस पर फिर एक लड़ाई मुसलमानों की ईरानियों के साथ हुई और ऐसी जबरदस्त लड़ाई हुई कि बस किश्तों के पुश्ते गिरते चले गए, यहाँ तक कि ये जंग मुसलमानों के हिस्से में आई। मुसलमान कामयाब हुए और इस जंग में 70,000 दुश्मन ईरानी उनकी लाशें छोड़कर ईरानी फौज भाग गई। सफर का महीना 12 हिजरी का ये जमाना था जो चल रहा था। हजरत खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह तआला अन्हु लैस की और या अलीस की इस जंग से फारिग होने के बाद हियारा की तरफ खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी पेश कदमी जारी रखी। हियारा जो था वो ईरानी अरब के जो ईरान के मातहती में जो अरब रईस अपनी हुकूमतें चलाते थे उन ईरान के अरबी रईसों का सदर मुकाम हियारा था। हजरत खालिद रदी अल्लाह तआला अन्हु ने उसका मुहासरा किया। उसका जो मुखिया था हियारा का वो तो इस फौज को सुनकर ही भाग गया, अलबत्ता दूसरे जो लोग थे उन्होंने सुलह करने पर अब आमादगी जाहिर की और 1,90,000 सालाना दिरहम पर और जिजिया देने की खिराज की शर्त पर हियारा भी की सुलह हुई और हियारा की फतह के बाद हजरत खालिद रदी अल्लाह तआला अन्हु अतराफ के अमन व अमान का इंतजाम करने लगे। जो अतराफ के छोटे मोटे इलाके थे वो भी हजरत खालिद और मुसलमानों के खास हुस्न सुलूक की वजह से वो सारे के सारे मुसलमानों से सुलह के लिए तैयार हुए। इसके बाद खालिद रदी अल्लाह तआला अन्हु ने दो खत लिखे, एक खत शहंशाह ईरान के नाम था और दूसरा खत ईरान के जो रुआसा थे उनके नाम था। शहंशाह ईरान के खत नाम जो खत था उसका मजमून था कि अल्लाह का शुक्र है
जिसने तुम्हारे निजाम को ऐ बादशाह तोड़ दिया है, तुम्हारे मकर को बातिल कर दिया और तुम्हारी जमात को मुंतशिर कर दिया। अगर खुदा ऐसा न करता तो तुम्हारे लिए भी बुरा होता। तुम हमारे इख्तदार को कबूल कर लो, हम तुम से और तुम्हारे मुल्क से कोई तआरुज ना करेंगे और तुम्हें छोड़कर किसी दूसरी तरफ चले जाएंगे, वरना बिलाखिर ये होकर रहेगा और कौम करके दिखाएगी ऐसी कौम जो मौत की ऐसी ही आशिक है जैसे कि तुम जिंदगी के। इसी तरह के मजमून का एक खत हज़रत खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने रुअसाई ईरान यानी ईरान के जो करीम तबका था उनके नाम भी लिखा। इस खत का असर ये हुआ कि ईरानी जो आपसी रेशा दवानियों में मसरूफ थे, वो बिलाखिर अपनी हुकूमत और अपनी सल्तनत को बचाने के लिए अंदरूनी इख्तिलाफात को उन्होंने दूर किया और अपने एक शख्स को बेगमात के और शाही खानदान के लोगों से मशवरा करके उसको अपना अमीर मुतायन किया और एक शानदार फौज को तैयार करके खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मुकाबले में उन्होंने भेजा। यह एक अजीम शान लश्कर था जो वाली साबात शीरजाद इसका नाम था, उसकी सिपह सालारी में ये जमा हुआ था। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इसकी जब खबर मिली तो खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अंबार नामी एक इलाका था उसकी तरफ बढ़े। शीरजाद जो इस लश्कर की क़ियादत कर रहा था उसने अपने अतराफ खंदक खो दी थी और दमदमे बनाए थे मिट्टी के जिसके जरिए से हमला किया जा सकता था मुसलमानों पर। लिहाजा अंबार की लड़ाई को एक तो जंगे अंबार भी कहा जाता है और अंबार की लड़ाई को जंगे जातुल उयून भी कहा जाता है। जातुल उयून मतलब जिसमें आँखें मुसलमानों की मुतासिर हुई थी। वाकया ये था कि जो दमदमे इन्होंने मिट्टी के बनाए थे, मुसलमान फौज जब वहां पर अंबार के करीब आई तो यकायक इन्होंने उसमें से तीर चलाना शुरू किए, जिनमें जो अक्सर मुसलमानों के सिपाहियों को लगते चले गए और 1000 मुसलमानी फौज के ऐसे साथ सिपाही थे जिनकी आंखें इन तीरों की वजह से जख्मी या बेकार हुई। इसलिए इस लड़ाई को जंगे ज़ातुल उयून भी कहा जाता है। हज़रत खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जो लागर ऊँट थे उनको ज़िबह करवाया और खंदक में उनको डालकर खंदक पार की। इस मंजर को देखकर शीरजाद वो बौखला गया और उसने सुलह की पेशकश की और अंबार ये अहम तरीन मकाम सुलह के जरिए से फतह हुआ। हज़रत खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अंबार की फतह के बाद आइनुत तमर की तरफ अपने आप को बढ़ाया, जहां पर बहराम नामी एक सिपे सालार एक जबरदस्त लश्कर के साथ मुकाबले के लिए तैयार था। दोनों फौजें एक दूसरे के मुकाबले में खड़ी हुई, जोरदार घमसान का रन पड़ा। बिलाखिर बहराम को और उसकी फौज जो ईरानी फौज थी उसको शिकस्त हुई और मुसलमानों का उसके किले पर कब्जा हुआ। और ये सारी इत्तिलाएं हज़रत खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बराबर भेजते चले जा रहे थे। अभी अंबार फतह हुआ ही था कि हमने जैसे अभी इब्तिदा में कहा कि अयाज बिन गनम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने बालाई इराक यानी शुमाली इराक की तरफ भेजा था, जहाँ दुमतुल जुंदल नामी इलाका था। वहाँ उन्होंने पहुंचकर महसूस किया कि उनकी फौज बहुत थोड़ी है और मुकाबले में 2-3 सरदार मिलकर मुकाबले के लिए जमा हुए हैं। लिहाजा अयाज इबन गनम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक खत खालिद इबन वलीद को लिखा कि वो मदद के लिए आए। खालिद इबन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फौरन रवाना हुए, दुमतुल जंदल पहुंचे और वहां पहुंचने के बाद लड़ाई हुई और दुमतुल जंदल नामी इलाका बहरहाल फतह हुआ। और फिर हजरत खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हियारा वापस आए। इस दौरान जब हजरत खालिद दुमतुल जंदल गए थे तो ये जो आइनुत तमर और अंबार में जो शिकस्त इन लोगों को हुई थी, उन्होंने सोचा कि हमें इसका मुकाबला करना चाहिए और फिर से वापस हियारा अपने हाथ में लेना चाहिए, लेकिन ये इनकी ख्वाहिश बहरहाल ख्वाहिश ही रह गई
और मकाम हसीद और खनाफिस में ये लोग जब जमा हुए थे तो उनको हजरत खालिद रदी अल्लाह ताला अन्हु और उनके सिपे सालारों ने बहरहाल मार कर भगाया। और फिर इसके बाद हजरत खालिद रदी अल्लाह ताला अन्हु ने मकाम मजीह की तरफ का रुख किया, वहां पर भी फतेह पाई और बिल आखिर इराकी लाइन की हजरत खालिद रदी अल्लाह ताला अन्हु की एक आखिरी लड़ाई थी जो जंग फिरास के नाम से मशहूर थी। ये मकाम असल में दरियाए फुरात के किनारे पर वाकई एक जगह थी जो उसको फिरास कहा जाता था। उस दरिया के एक तरफ रूमियों का लश्कर आकर जमा हो गया था और दूसरी तरफ ईरानियों का भी लश्कर जमा था और तीसरी तरफ अरब ईसाई भी जमा हो गए थे और दूसरी तरफ दरिया के दूसरी सिमत में मुसलमानों का लश्कर था। दोनों लश्कर एक दूसरे के आमने सामने और बीच में दरिया था। ईरानियों ने और रूमियों ने खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह तआला अन्हु से कहा कि या तो दरिया पार करके तुम आगे आ जाओ या हमको आगे आने दो। खालिद रदी अल्लाह तआला अन्हु ने उनसे कहा कि तुम ही आ जाओ। अब ये सारे के सारे आगे आए और एक जबरदस्त लड़ाई हुई और लड़ाई जोरदार चलती रही। बिलाखिर नतीजा वही निकला कि रूमियों और ईरानियों को शिकस्त हुई, यहाँ तक कि इतनी भयानक शिकस्त हुई कि ये 1,00,000 अपनी लाशें मैदान में छोड़कर भागे। और फिर चूंकि पीछे नदी थी और एक जबरदस्त नहर थी और दरिया थी, उसमें भी डूब के मरने वाले उनकी तादाद अलग ही रही। 25 ज़िलक़ादा तक हजरत खालिद रदी अल्लाह तआला अन्हु इन सारी सरगर्मियों से इराक में फारिग हो चुके थे। हजरत खालिद रदी अल्लाह तआला अन्हु ने यहीं से हियारा को लश्कर वापस भेजा और खुद हज के लिए पहुंचे और हज करके फौरन वापस आए। इस तरह ये 12 हिजरी का जमाना गुजरा। हजरत खालिद रदी अल्लाह तआला अन्हु मुहर्रम 12 हिजरी से इराक के इन इलाकों में चले थे और रबीउल अव्वल 13 हिजरी में हियरा और इराक को हजरत खालिद रदी अल्लाह तआला अन्हु ने इसके अक्सर इलाकों को फतह कर लिया था। 13 हिजरी में हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने अब सोचा कि रोमियों और शामियों की तरफ एक लश्कर भेजना चाहिए और अब उनकी तरफ भी कोशिश करनी चाहिए और उनकी तरफ हजरत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने एक लश्कर भेजा और उसी लश्कर ने आगे चलकर यरमूक के मैदान में एक शानदार लड़ाई लड़ी। गोया जो लड़ाई रीढ़ की हड्डी साबित हुई जिस जो मुसलमान इस्लामी फुतुहात के लिए और गोया वो लड़ाई संग बुनियाद थी इस रोमी फुतुहात के लिए। हम उसका तस्किरा अगली किस्म में कर रहे हैं।